मौसम विभाग ने दी भारी बारिश की चेतावनी। राजस्थान के लिए 2 दिन भारी, रविवार 4 अगस्त मौसम की जानकारी। नमस्कार, आपका स्वागत है द सुगम पर। जी हाँ, अगर आपने पहली बार विजिट किया है तो आज ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मानसून के साथ साथ राजस्थान व भारत की तमाम खबरें मिलती रहे। राजस्थान के लिए 2 दिन भारी बन चुके हैं। अगले 2-3 दिन इन जिलों में भारी से भी अति भारी बारिश होने का अलर्ट जारी कर दिया गया है। मौसम विभाग की ओर से सावधान रहने के निर्देश भी दे दिए गए हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि प्रदेश जयपुर का पश्चिमी इलाका झमाझम बारिश का दौर शुरू होने का इंतजार कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ आने वाले 2 दिन पूर्वी राजस्थान पर भारी बारिश साबित होने वाली है। मौसम विभाग IMD ने भी अगले 2-3 दिन के लिए प्रदेश के 23 जिलों में भारी बारिश होने का अलर्ट जारी किया है। मौसम वैज्ञानिकों की बात माने तो अगले 24 घंटे में जहां बंगाल की खाड़ी के उत्तर पूर्वी इलाकों में कम वायुदाब बनने का पूर्वानुमान है, वहीं दूसरी तरफ पंजाब और उत्तर प्रदेश में सक्रिय चक्रवाती तंत्र के असर से पूर्वी राजस्थान के कई जिलों में मेघ गर्जना के साथ मूसलाधार बारिश होने की संभावना जताई है। यहाँ 5 अगस्त तक भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी गई है। मौसम विभाग ने जयपुर सहित 23 जिलों में 5 अगस्त तक भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी है। मौसम विभाग के अनुसार IMD अलर्ट है अजमेर, बांसवाड़ा, दौसा, अलवर, भीलवाड़ा, बारां, बूंदी, भरतपुर, राजसमंद, चिरोई, टोंक, सवाई माधोपुर, उदयपुर आदि में भारी बारिश होने की संभावना दी है। जी हाँ, और मौसम विभाग की ओर से यहाँ पर अलर्ट जारी कर दिया गया है और सावधान रहने के निर्देश भी दिए गए हैं।